रास्ते में जब रुकेंगे ना तब साइड में नहा सकते हो। चला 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 दोनों तो चलाओगे क्या? बता हमारे सुपरी तो रहते हैं। पैडल नहीं छोड़ना, सिर्फ पैडल नहीं छोड़ना अपना। चलो चलो मेरे ऊपर मत फेंको, वीडियो साफ नहीं आएगा। आपके ऊपर नहीं कर रहा, आपके ऊपर वीडियो के आगे कैमरे पे पानी आ गया तो साफ नहीं आएगा। आगे जो कर रहा है ना वो पानी का ऊपर से गिरेगा, इसीलिए हम कर रहे हैं। पीछे नहीं जा रहा, पैर फंसा के तुम पैर फसल लग चाहिए तब से। अगर देखो ये हमारा पैर जो है ना, ये देखो इसमें घुसा हुआ है। हम कहीं भी हाथ छोड़ कर आएंगे तो पैर से अपने आप को रोके रहेंगे। इसी हिसाब से ये ब्लैक वाला पैडल है। नहाना पड़ेगा, पानी में जाना पड़ेगा तो नहाना पड़ेगा। नीचे बैठ जाओ, नीचे नीचे बैठ जाओ।